एक छोटा सा लड़का रुद्र हमेशा अकेला हमेशा चुपचाप पेड़ के नीचे बैठा रहा। एक दिन उसने देखा एक नन्ही सी पीली चिड़िया जमीन पर गिरी थी, कांप रही थी, डरी हुई थी। रुद्र ने उसे बहुत ही प्यार से अपनी हथेलियों में उठा लिया और जैसे ही उठाया चिड़िया शांत हो गई। घर आकर उसने उसके लिए छोटा सा बिस्तर बनाया, रुई लगाई, पानी रखा, दाने रखा, सारी देखभाल। दिन बीतते गए, रुद्र स्कूल से लौटकर चिड़िया को खिलाता, उससे बातें करता और उनकी दोस्ती गहरी होती गई। धीरे धीरे चिड़िया की ताकत लौट आई। अब वो खिड़की की तरफ देखने लगी, जैसे आसमान उसे बुला रहा हो। रुद्र समझ गया, अब उसे उड़ जाना चाहिए। खिड़की खोली, चिड़िया उड़ी नहीं, पहले उसके कंधे पर आई और गाल से हल्का सा स्पर्श किया। फिर वो आसमान की ओर उड़ गई और रुद्र मुस्कुराते हुए देखता रहा। उसने सीखा, जो प्यार करता है वो कभी अकेला नहीं होता।